बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे सामने एक एलजी का टीवी मौजूद है। तो इसका प्रॉब्लम ये है कि इसकी एक चैनल की आवाज़ नहीं ठीक। तो ये आप देख सकते हैं, हम आपको आवाज़ ज़्यादा करके भी दिखाते हैं। ये देखें, सिर्फ शोर है, आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही। तो इसकी आवाज़ हम कैसे ठीक कर सकते हैं? तो सबसे पहले ये इस चैनल पे लाके मेन्यू का बटन दबाएँ जिस चैनल की आवाज़ ख़राब है। उसके बाद ये आवाज़ ज़्यादा करने वाला बटन दबाएँ, ठीक है? उसके बाद सर आवाज़ ज़्यादा करने वाला बटन फिर दबाएँ। उसके बाद सर फिर दबाएँ तो ये डीके पे आ गया है। तो उसके बाद सर चैनल आगे करने वाला बटन दबाएँ और इसे बीजी पे लेकर आएँ, ठीक है? ये देखें, पहले डीके पे था, अभी हमने बीजी पे कर दिया है और बीजी पे आवाज़ क्लियर होती है किसी भी टीवी की। तो उसके बाद सर मेन्यू का बटन दबाएँ, तो ये ऑप्शन हमारे सामने हट जाएँगे। तो ये देखें, अब आवाज़ बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। Mutual funds सही है। Give me noodles and all out.